ये गाय और इसका छोटा बच्चा गाय और गाय दोनों के दिन बच्चा भर खेत दोनों में हल खेत में चलाते हल हैं और चलाने भुट्टे लगता का है। खेती करते हैं फिर और भुट्टे उसमें का पानी खेती डालते करने हैं। लगता धीरे है। धीरे भुट्टे का फिर पेड़ बड़ा भुट्टे में होता चला पानी जाता है, पटाने लगता लेकिन है एक दोनों। दिन एक हरामी बंदर फिर हाथ में तलवार हरामी लेकर बंदर आ खेत में आ जाता जाता है, है और सारे भुट्टे के पेड़ भुट्टे को को काट काट के के बर्बाद करने लगता है। गिर ये सब देता गाय है। देखती हैं और बंदर के पास आती फिर है। गाय बंदर के पास देखता तलवार है। होने के कारण गाय के फिर ऊपर तलवार से वार बंदर करके ने मार गाय डालता को है मार और देता तभी है। गाय का छोटा बच्चा फिर ये उसका सब बच्चा देखता है और देखने जोर लगता जोर है। से रोने लगता है और फोन करके फिर पुलिस बुलाता फिर है। उसने पुलिस फ़ोन आती है। पर गाय का पुलिस को बच्चा फ़ोन रोते कर हुए देता पुलिस है को कि सारी पुलिस बात को बताता सारी है। बात पुलिस वाले बतलाने गाय के लगता बच्चे है। की बात मान लेते हैं और बंदर को हथकड़ी पहनाकर फिर जेल ले जाते बंदर हैं। को ये ले क्या जाता आपने है इस पुलिस बच्चे के लिए पकड़ अभी के। तक फिर एक